दोस्तों मैं गया था बाल वाटिका के अंदर खगड़िया में। मेरा नंबर बहुत देर बाद आया, इतनी लंबी लाइन में खड़े रहने के बाद। उसके अंदर दोस्तों मुझको बहुत मज़ा आया था। तो फिर उसके अंदर एक बार मेरी बाइक का एक्सीडेंट भी हो चुका था और मैं बहुत अच्छे से बाइक चला रहा था। तो गाइज़ देख सकते हैं ये आप फुल वीडियो कि मैं किस तरह गया, देखिए।